जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल पाक बर्ड जोन। उम्मीद है आप सब दोस्त खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे, मज़े में होंगे। माशाल्लाह आज हफ्ते का दिन है, सुबह तकरीबन 8 साढ़े 8 बजे का टाइम है और बेहतरीन किस्म की धूप लगी हुई है। तो मैंने कहा चलें दोस्तों के साथ, आज छुट्टी है तो एक वीडियो बना के शेयर कर ली जाए कि जो मैं अपने बर्ड्स के ऊपर आज चीज़ें अप्लाई करने लगा हूँ। ये होममेड चीज़ें होती हैं, हर घर के किचन में ये चीज़ें मौजूद होती हैं। तो आप सबसे भी ये रिक्वेस्ट है कि आप भी अपने बर्ड्स के ऊपर ये वीडियो देखें और काफ़ी लोगों को तो पता होगा, ये अप्लाई किया करें, बहुत ज़बरदस्त चीज़ें हैं, मेडिसन से आप बचेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले जो नए दोस्त हैं उनसे ये रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर किया करें, ग्रुप्स के अंदर शेयर किया करें। और तो आज वीडियो बनाने का जो सबसे पहले जो मकसद वो यही था कि आपको पता है मौसम थोड़ा अब काफ़ी चेंज हो गया और अब आगे गर्मी की तरफ ही जाना मौसम। तो अपने बर्ड्स को हेल्दी एक्टिव रखने के लिए ना आपने जो 2-3 छोटे छोटे काम करने हैं, तकरीबन 15 दिन में कर लें या हफ्ते में 1 से 2 दफ़ा कर लें। इससे ये है कि आपके कबूतरों का पोटा जाम नहीं होगा, कबूतर सुस्त होकर नहीं बैठेंगे, बिल्कुल एक्टिव आपके कबूतर रहेंगे। और ये है कि जो भाई बार बार शिकायत करते हैं यार कबूतर जो है ना गुछ मार के बैठ जाते हैं, दाना बाहर निकालते हैं और दाना कम खाते हैं, तो ये एक देसी किस्म की एंटीबायोटिक है, कोई इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है, फ़ायदे ही फ़ायदे हैं इसके, साइड इफ़ेक्ट कोई नहीं है। इंशाल्लाह ताला आपको उम्मीद है वीडियो भी पसंद आएगी। तो अभी चलते हैं, दो चीज़ें हैं मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको पता है हर घर के किचन में ये हल्दी मौजूद होती है, ये दिखाएँ जी, ये देखिए ये हल्दी है, ठीक है, आपने हल्दी ले लेनी है। उसके बाद ये मैंने पेस्ट बना के रखा हुआ है, ठीक है जी, ये इस तरह जार में भर के रखा हुआ है। अदरक, लहसुन, प्याज, हरी मिर्च का ये पेस्ट बना हुआ है। आपने हम वज़न चीज़ें लेनी है, जितनी आपने बनानी है, बेशक आधा किलो प्याज, आधा किलो लहसुन, आधा किलो अदरक और हरी मिर्च बेशक पाइया कर लें, 1 पाव कर लें, थोड़ी कर लें, ठीक है। ये इस तरह आपने पेस्ट बना के इसको ग्राइंडर के अंदर पेस्ट बना के अपना सेव कर लें, फ्रिज के अंदर रख लें। जब आपने डालना हो आधा पौना घंटा पहले फ्रिज से निकालें ताकि रूम टेम्परेचर पे जो ना ये अब आइए आपको दिखाते हैं। ये देखें, सबसे पहले ये दाना देखें, दाना ज़रा क्लोज़ करके दिखाएं, माशाल्लाह दाने की क्वालिटी देखें आप ज़रा, ये देखें, ठीक है। ये दाने के अंदर देख लें कितनी चीज़ें मिक्स हुई हुई हैं। ये दाने ही मैं अपने कबूतरों को डालता हूँ, ठीक है। दाल दाना है, बहुत बेहतरीन किस्म का, ब्रीडर कबूतरों के लिए, उड़ने वालों के लिए बेहतरीन चीज़ें, दालें देख लें, खाने वाली दालें इसके अंदर मौजूद हैं। तो जिस भाई को ये दाना भी चाहिए होगा तो वो नंबर नोट कर लें, 0301 94520777। कार्गो मरियाल पाकिस्तान है, शॉप की लोकेशन लाहौर समनाबाद, दूसरा गोल चक्कर है। ये दाना आपको 180 रुपये किलो मिलेगा, ठीक है जी। ये दाना देख रहे हैं बिल्कुल नीट एंड क्लीन दाना, जिस तरह मर्जी हाथ मारे बिल्कुल भी डस्ट नहीं आएगी। तो ये अब मेरा तकरीबन 4 से 5 किलो के दरमियान दाना है। 1 किलो दाने के ऊपर आपने 1 चम्मच ये डालना है, ठीक है जी। अदरक लहसुन प्याज का पेस्ट 1 चम्मच डालना है 1 किलो के हिसाब से। 1 2 3 और ये 4, इतना ही मेरा ये तकरीबन 4 से 4.5 किलो के दरमियान दाना है। तो अभी इसको मिक्स करते हैं। नहीं दोस्तों, अब ये अदरक लहसुन का पेस्ट जो ऊपर डाला ना, अब इसको अच्छी तरह आपने यकजान कर लेना, मिक्स कर देना अच्छे तरीके से, ताकि ये एक जैसा इसके अंदर जो है ना ये शामिल हो जाए। और अभी ये थोड़ा सा इसको ज़रा मिक्स कर लें, फिर मैं इसके ऊपर हल्दी का पाउडर डालता हूँ। उसके बाद अपने कबूतरों का डालेंगे और फिर आपने देखना है कि कबूतर आज आपके सारा दिन कैसे टनाटन हेल्दी एंड एक्टिव रहेंगे। अगर आपने ऊपर वाले पोर्शन में कबूतर रखे हैं तो आपको नीचे वाले पोर्शन तक आपको उनके गुटकने की जो है ना वो आवाज़ें आती रहेंगी, ठीक है। तो अभी इसके ऊपर हल्दी पाउडर डालते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ये लें, ये दोस्तों 1 चम्मच आपने इसके ऊपर हल्दी जो है ना, ये हल्दी वाला पाउडर ज़्यादा नहीं डालना, लेकिन हिसाब से डालना आपने, ये देखें, ठीक है। ये देखें, अभी इसको मिक्स करेंगे। चलो जी मिक्स करो अच्छे तरीके से, एक जैसा ये मिक्स हो जाएगा, बड़ी ज़बरदस्त ये एंटीबायोटिक बढ़ जाएगी। ये कबूतर जब आपके खा लेंगे बिल्कुल हेल्दी एक्टिव रहेंगे, कोई इंशाल्लाह ताला मसला नहीं आएगा। आप कोशिश किया करें हफ्ते में 1 दफ़ा लाजमी ये काम किया करें, चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो। इसमें कोई मौसम का वो नहीं है कि जी आज सर्दी ज़्यादा है तो आज गर्मी है। ख़ास तौर पे सर्दी गर्मी आपने ये इस्तेमाल रखना है, इंशाल्लाह ताला आपके कबूतरों का पोटा बंद नहीं होगा, जाम जो कि लोग कहते हैं पोटा जाम हो गया, कोई इंशाल्लाह ताला मसला मसाइल नहीं आएगा। और आसान सा नुस्खा, हर चीज़ घर में मौजूद होती है, हर किचन में ये चीज़ मौजूद है।
ले दोस्तों, ये दाना मैंने अच्छी तरह जो है ना ये देखें मिक्स कर दिया। इसका कलर भी देखें कैसा शाइनी कलर हो गया। अदरक लहसुन प्याज का पेस्ट मिक्स किया, इसके अंदर हल्दी मिक्स की है, ये देखें। ठीक है, ये देखें। तो चलें अब चलते हैं, कबूतरों को डालते हैं और आपको दिखाते हैं। ले दोस्तों, मेरे कबूतरों का भी शौक़ करें और माशाल्लाह कहना नहीं भूलना आपने। ये देखें माशाल्लाह सारे दाने के लिए रेडी हैं। इनको पता है कि दाने का टाइम हो गया, तो ये देखें। अभी आपको दिखाते हैं। चलो लो जी, देखें दोस्तों, नज़ारा चेक करें। देख रहे हैं दोस्तों, माशाल्लाह बिल्कुल कबूतर मेरे हेल्दी एक्टिव हैं, क्योंकि मैंने ये रूटीन रखी हुई है अपने कबूतरों की ना। ये देखें बड़े शौक़ से ये दाना खाते हैं और ये दाना खा रहे हैं, आपके सामने हैं। अभी जो है ना, जो ये केज बाय केज बर्ड्स लगे हुए हैं, इनको भी दाना डालेंगे। यही दाना ना इनको डालेंगे। ये देखें ये कितने इजी तरीके से भी ये खाएंगे। ये देख लें आप। ये 2 होल बॉक्स का फ़ायदा ये है कि दाना आपका ज़ाया नहीं होगा और बर्ड आपके बिल्कुल हेल्दी एक्टिव रहते हैं। कोई दाना गंदा नहीं होता। ये देखें, ये सारे बर्ड्स अब खाना शुरू हो गए। ये 2 होल बॉक्स में दाना खाते हैं। नहीं दोस्तों, वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं। इंशाल्लाह ताला फिर एक नई वीडियो के साथ दोबारा एक नई वीडियो में आपके साथ एक नई कोई प्रोडक्ट या कोई नई होममेड टिप इंशाल्लाह ताला आपके साथ शेयर करेंगे। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो कमेंट सेक्शन में लाजमी आपने बताना है और लाइक शेयर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।